हाय दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो यहाँ देख सकते हो आप कोरफड है। और मैं आज आपको इसकी जो कोरफड है उससे मेडिसिन बना सकते हैं। तो मुझे अभी कफ है, इससे क्या होता है कि छाती में जो कफ जमा हो वो सब निकल जाता है। तो मैं अभी इसकी एक मेडिसिन बनाऊंगा और मैं आपको दिखाऊंगा। कोरफड को पूरा साफ कर लिया है और जो ऊपर का स्किन रहती है यहाँ में निकाल के लेना है पूरा। और जो ये जो पार्ट रहता है जो इसका जो वही हम यूज़ करेंगे अब इसमें। तो देख सकते हो कैसे एकदम मैश करके लिया है मैंने। इसके अंदर हल्दी जाएंगी, इस तरह से मिक्स कर लेना इसके अंदर। स्लो गैस पे से इसे ऐसा गर्म करना कि ये जलना चाहिए। अगर ये जलने लगे बाकी से तो इसे हम गैस को बंद कर देंगे। अभी मैं इसके अंदर शहद मिक्स कर रहा हूँ। फिर शहद डालने के बाद भी इसको ऐसा पूरा मिक्स करेंगे। ना ही मैं अभी इसके ऊपर पानी पीऊँगा, बस अभी यही तो खाया है। अभी मैं 2 घंटा या 3 घंटा कुछ नहीं इसके ऊपर खाऊँगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और चैनल को सपोर्ट करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।